राम राम भाइयों, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज का तड़ाक वीडियो होने वाला है, तो वीडियो में देख सकते हो अपने दिलों की धड़कन को लेकर नंदी में आ गए हैं। और कमेंट में ज़रूर बताना कि ट्रैक्टर का नाम कैसा लगा। तो दोस्तों, हम अपने ट्रैक्टर का एक टायर अंदर घुसाने जा रहे हैं। तो दोनों टायर को पूरा नीचे से अड़ा देंगे पूरा ट्रैक्टर को, फिर अपना ट्रैक्टर निकल पाता या नहीं निकल पाता, देखते हैं क्या होता है अपने ट्रैक्टर के साथ। तो दोस्तों चलो वीडियो में मिलते हैं। तो दोस्तों, अपना ट्रैक्टर पूरा नीचे से हट चुका है, तो आपको वीडियो के अंदर दिखा देता हूँ मैं। तो देख सकते हो दोस्तों, पूरा बिल्कुल नीचे से हट गया है दोनों तरफ से। आपको आगे का सीन भी दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों अभी इसको निकालते हैं, ट्रैक्टर अपना निकल पाएगा या नहीं।
अपने दिन की धड़कन।